जगह पे एक बीट सुनाई देता है, महसूस होगा। हमारी नाभि जो है उसके अंदर में अगर यहाँ पे हाथ रखेंगे तो सुनाई देता है। तो हम लोग का मेथड ऐसा मानता है कि अगर वो बीट बीच में सुनाई दे रहा है तो पेट सही है, लेकिन अगर पेशेंट कंप्लेन कर रहा है, गैस बनता है या इनडाइजेशन की समस्या रहती है, तो वो एक उपाय उसका ये है कि हम लोग उसके जो एब्डोमिनल मसल्स है उसको थोड़ा सा स्टेबलाइज करते हैं और वो उसमें कामयाब होता है। ये हमारा ऑस्टियोपैथी के हिसाब से एक मेथड है। ज़रा पैर दोनों मोड़िए तो।